टॉप 3 अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट एनिमल्स। फैक्ट नंबर 1, क्या आप जानते हैं बिल्ली का जो सूंघने का क्षमता होता है वो एक इंसान के मुकाबले 14 गुना ज्यादा तेज होता है। फैक्ट नंबर 2, सभी कछुओं के मुकाबले गैलापैगस एक ऐसा कछुआ है जो बहुत ही खास होता है क्योंकि यही एक कछुआ है जो कि 100 साल से भी ज्यादा समय तक जी सकता है। फैक्ट नंबर 3, शेर का वैज्ञानिक नाम पैथरा लियो है और इसके बारे में एक फैक्ट ये है कि एक शेरनी की तुलना में एक शेर का जो एवरेज एज होता है वो बहुत ही कम होता है, लगभग 20 ईयर्स।